दोस्तों हाई कोर्ट का जो RO है इसमें इंग्लिश टाइपिंग आपको करनी है। 25 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग चाहिए आपको, यानी 500 वर्ड की टाइपिंग मिलती है, 20 नंबर का टेस्ट होता है। तो जो टाइपिंग में जीरो है, जिसने टाइपिंग नहीं करी है, वो अभी सीख सकता है, बहुत समय है ना। सीख लोगे, कोई बुराई नहीं है, वैकेंसी आएगी तो फायदा ही होगा, क्योंकि जिस दिन आपका GS का पेपर होता है उसी दिन ही आपकी टाइपिंग होती है, तो आपको फिर मौका नहीं मिलेगा। इसलिए टाइपिंग सीख लो। CCC या O लेवल आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो वो भी कर लो। अभी फॉर्म आने में टाइम है, जब तक फॉर्म आए तब तक CCC आपका हो जाएगा। ठीक है, और पूरी तैयारी आपको करनी है तो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में कंप्लीट तैयारी आप कर सकते हो, सिलेक्शन वाली तैयारी। एक बुक भी नहीं लेनी पड़ेगी, पूरा नोट्स, स्टडी मटेरियल, करंट अफेयर्स, टेस्ट, पेड क्विज, सब कुछ वहीं पे आपको प्रोवाइड कराया जाएगा।